Hello everyone. Today again I am with you with chapter 3. The name of the chapter is synthetic fibers and plastics. Okay. First of all, we will understand what is the meaning of this term fiber. Fiber hota kya actually? Fiber is actually bahut hi thin but strong, flexible, long strands hota hai. These are hair-like structures. And with the help of these fibers, first yarn or thread is made, and after that, from that yarn or thread, fabric is made. Fabric means cloth material. It is prepared from the fibers. So ultimately, fibers are used to make fabric. But not only fabric, there are so many other things are also prepared from the fibers, like ropes, nets, etc. So in this chapter we will learn about synthetic fibers and what different type of things are made by these fibers. After that, in this chapter we will, or in the next video, we will understand about plastics also. So today first I am starting about types of fibers. As in lower classes, in primary classes and even in 6th standard also, 7th also, you have learned about there are major two types of fibers, synthetic and natural fibers. Natural fibers means the fibers which we obtain from natural sources, and these are again of two types, plant fibers and animal fibers. So here natural fibers are of two types. First, plant fibers, jaise cotton hai, hemp, sun hemp hai, cotton hai, jute, etc. All these which we get from plants are called plant fibers, and animal fibers like wool, silk, etc., which we get from animals or different organisms. So these are animal fibers. Both these are called natural fibers. Now in this chapter which we are going to read are synthetic fibers, and synthetic fibers are human made fibers. These are synthesized in different factories with the help of different chemicals, and these chemicals are known as petrochemicals. Now synthetic fibers like rayon, nylon, polyester, etc. Synthetic fibers are actually polymers. Now what is the meaning of this term polymer? Polymer ka matlab kya hota hai? Poly means more than one, and mer means units. So here poly means which we can say more than one, and mer means units. So here actually there are more than one units which will be joined together, they will form polymers. So ab ye jo simple unit, single units jo hoti hai jisse polymer banta hai, what we can say them, we can say them monomers. Mono means one and mer means again unit. So ek single unit jo hoti hai, हम उसे एक बीड, एक मोती की तरह अगर हम मानते हैं, तो एक इस टाइप के बहुत सारे जो है वो मोती मिल करके जैसे एक गार्लैंड, एक माला बन जाती है. इन द सेम मैनर पॉलीमर्स आर आल्सो मेड. दैट मींस पॉलीमर में जो भी सब यूनिट्स होती है ऑल आर ऑफ सेम टाइप की, सिमिलर टाइप की जो यूनिट्स होती है विद स्पेसिफिक बॉन्ड, दे विल जॉइन टूगेदर और एक जो है वो एक लॉन्ग थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बनता है जिसे हम पॉलीमर कह सकते हैं. दिस पॉलीमर इज सिंथेटिक फाइबर. अब ये पॉलीमर जो होता है वो वैसे ही होता है जैसे एक गार्लैंड ऑफ बीड्स बन सकता है, या फिर जैसे आप इस पिक्चर में देख पा रहे हो जैसे यू क्लिप्स को एक के बाद एक आप जो है वो जॉइन जोड़ते चले जाते हैं, तो आपको जो है वो एक लॉन्ग चैन ऑप्टन होती है. दिस लॉन्ग चैन इज कॉल्ड पॉलीमर, एंड द प्रोसेस बाय विच पॉलीमर्स आर प्रिपेयर्ड, इट इज कॉल्ड पॉलीमराइजेशन. पॉलीमराइजेशन वो प्रोसेस है जिसमें मोनोमर यूनिट्स आपस में स्पेसिफिक बॉन्ड्स के द्वारा जुड़ करके एक लॉन्ग लार्ज साइज मॉलिक्यूल प्रिपेयर करते हैं, दैट मीन्स पॉलीमर को प्रिपेयर करते हैं. नाउ एज यू आर सीइंग हियर इन दिस पिक्चर, इसमें आपको जो है कुछ डिफरेंट यूनिट्स आपस में एक साथ जो जुड़ी हुई नजर आ रही है. ऑल दीज यूनिट्स विल जॉइन टुगेदर एंड विद द हेल्प ऑफ द प्रोसेस ऑफ पॉलीमराइजेशन दे विल फॉर्म अ लॉन्ग चैन और लार्ज साइज मॉलिक्यूल. नाउ वी टेक द एग्जांपल ऑफ कॉटन फाइबर. यू नो दैट नॉट ओनली
the polymers are not only synthetic fibers, polymers can be natural fibers as well. तो जैसे हम कॉटन का एग्जांपल ले रहे हैं, तो कॉटन इज मेड अप ऑफ अ पॉलीमर दैट इज कॉल्ड सेलुलोज, एंड सेलुलोज जो होता है, जो एक पॉलीमर है, वो जिन मोनोमर यूनिट्स से मिलकर बना होता है, दीज यूनिट्स आर कॉल्ड ग्लूकोज. तो ग्लूकोज की जो है वो जो बहुत सारी यूनिट्स होती है वो आपस में मिल करके पॉलीमराइजेशन प्रोसेस से जो एक लार्ज साइज मॉलिक्यूल बनाती है, दैट मॉलिक्यूल इज सेलुलोज. So in cotton fibers, the polymer which is present, it is called cellulose. Now we take next example of nylon. Nylon जो होता है, हम इसे polyamide भी कह सकते हैं. Poly means again more than one, and amide. तो इसमें amide molecules, different amide molecules joined together to form a large size molecule of polyamide, and this polyamide is nylon. Now we take the example of polyester. In the polyester, different ester molecules will join together to form the polyester molecule. Now in the polymerization process, polymers जो होते हैं, they can exhibit two types of arrangement. First is linear arrangement and another is cross-linking. Okay. So what is linear? पॉलीमर एक्चुअली जैसे हम बात कर रहे हैं, जैसे ये एक यूनिट है, दिस इज अ मोनोमर, ये दूसरे मोनोमर के साथ बॉन्ड बनाए, आफ्टर दैट इट विल फॉर्म अ बॉन्ड विद अनदर थर्ड मोनोमर यूनिट. इन दिस मैनर मेनी मोनोमर यूनिट्स विल जॉइन टुगेदर, सो वी कैन से इट लीनियर पॉलीमर. हम इसे जो है वो लीनियर पॉलीमर कह सकते हैं. नाउ विद दिस लीनियर पॉलीमर, अगर हम जैसे एक सिंगल लाइन में ना जुड़ करके इसमें क्रॉस में भी, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हो, क्रॉस में भी जो मीन्स हॉरिजेंटल एंड हॉरिजेंटली एंड वर्टिकली व्हाट टाइप ऑफ बॉन्ड्स आर फॉर्म, देन वी कैन से क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर. नाउ टाइप्स ऑफ सिंथेटिक फाइबर्स, there are different types of synthetic fibers which we are going to read in this chapter. Like first is rayon, next nylon, then polyester, acrylic fiber, etc. Okay. So first it is rayon. First we are reading about rayon. Rayon is also known as regenerated fiber. As you are seeing here, regenerated fiber. हम इसे regenerated fiber क्यों कहते हैं? Because इसका जो initial जो polymer है वो है cellulose. सेलुलोज फाइबर्स क्यों? क्योंकि ये वुड पल्प से प्रिपेयर किया जाता है, और वुड पल्प जो प्लांट प्रोडक्ट है, और प्लांट्स के अंदर जो है आप लोग जानते हैं कि जब हर प्लांट सेल की जो सेल वॉल होती है उसमें सेलुलोज प्रेजेंट रहता है, और उस सेलुलोज जो सेलुलोज है दैट इज ऑल्सो पॉलीमर. सो हियर इट इज ऑल्सो कॉल्ड रीजनरेटेड फाइबर बिकॉज वन पॉलीमर इज कन्वर्टेड इंटू अनदर टाइप ऑफ पॉलीमर. सेकेंड थिंग, रायन इज ऑल्सो नॉन एज आर्टिफिशियल सिल्क. हम इसे आर्टिफिशियल सिल्क भी कहते हैं बिकॉज इट रेसेंबल इन अपेयरेंस टू सिल्क. तो ये जो है वो सस्ता भी होता है, इट इज अफोर्डेबल बाई दोज पर्सन्स ऑल्सो विच दोज पर्सन्स हु कैन नॉट परचेज कॉस्टली सिल्क फैब्रिक. सो हियर इट लुक लाइक सिल्क एज वेल, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड आर्टिफिशियल सिल्क. नाउ हाउ इट इज प्रिपेयर्ड? For making rayon fiber, wood pulp is first dissolved in alkaline solution. और alkaline solution में dissolve करके उसको जो है tiny pores में से, जो छलिन जैसी structure होती है उसमें से जो है उसके tiny pores में से उस wood pulp को जो है वो बाहर निकाला जाता है. Then it will take the form of thin fiber like structures. और इन थिन फाइबर लाइक स्ट्रक्चर्स को जो है वो इमीडिएट होता है वो सल्फ्यूरिक एसिड में से पास किया जाता है. एंड यू नो दैट ये जो सल्फ्यूरिक एसिड होता है हाईली कोरोसिव इन नेचर, ये एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट का काम करेगा, एंड इट विल मेक दीज फाइबर्स ड्राई, और उसके जो है वो हमें थिन फाइबर्स ऑब्टेन होते हैं. नाउ दीज फाइबर्स कैन बी विद हेल्प ऑफ स्पिनिंग प्रोसेस, इट कैन दीज कैन बी स्पन इनटू यार्न, एंड आफ्टर दैट फैब्रिक कैन बी मेड फ्रॉम द rayon fibers. So it is called regenerated fiber क्योंकि इसमें cotton fiber को जो है वो वापस नया रूप दिया गया, मॉडिफाई किया गया है, जो नेचुरल फाइबर था उसे सिंथेटिक फाइबर में बदला गया. That's why it is also called regenerated fiber. Now
Rayon is very good and comfortable for us as the cotton fibers. ये जो है वो इट विल ऑल्सो एब्जॉर्ब द स्वेट लाइक कॉटन फाइबर्स. सो द क्लॉथ्स मेड बाय रायन आर कंफर्टेबल इन समर सेंस. नाउ नॉट ओनली दिस फैब्रिक बट मेनी अदर थिंग्स आर ऑल्सो प्रिपेयर्ड फ्रॉम द रायन फाइबर बाय ब्लेंडिंग दीज रायन फाइबर विद सम अदर टाइप ऑफ फाइबर्स. सो हियर आर सम यूजेस ऑफ रायन फाइबर्स विच वी आर गोइंग टू स्टडी. फर्स्ट, to make the fabrics, different type of clothings like t-shirts and trousers etc. different type of fabrics are prepared, different type of dresses are prepared from the rayon fiber. Second thing, these rayon fibers are mixed with the cotton to make some bags, sheets, aprons, caps etc. such type of things are prepared from the rayon. Then when it is mixed with wool, beautiful carpets of different designs are prepared from the rayon and they look very costly and beautiful as well. Then to make the tire cords also, such this rayon fiber is used. And after that, because it resembles cotton in some properties, that's why it is used to make some surgical these tools, like some things to which are used for surgery, like bandage, lint etc. this rayon fiber is used. The second synthetic fiber which we are reading is nylon, and actually it is the first synthetic fiber which is purely made from the chemicals. The other name for nylon can be said as polyamide fiber. हम इसे पॉलीअमाइड क्यों कहते हैं? बिकॉज द मोनोमर यूनिट्स ऑफ नाइलॉन फाइबर आर अमाइड मॉलिक्यूल्स एंड दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड पॉलीअमाइड फाइबर. नाउ दिस नाइलॉन विच इज फर्स्ट फुली सिंथेटिक फाइबर, इट हैज मैनी स्पेसिफिक प्रॉपर्टी एंड दैट्स व्हाई देयर आर लॉट्स ऑफ यूजर्स ऑफ नाइलॉन. सभी सिंथेटिक फाइबर में सबसे ज़्यादा जो यूजेस है, सबसे ज़्यादा जो मजबूत है, जो ड्यूरेबल है, वो नाइलॉन का है. सो व्हाट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ सिंथेटिक फाइबर्स ड्यू टू विच इट हैज सो मेनी वास्ट यूजेस इन आवर डे टू डे लाइफ. सो व्हाट आर दीज? फर्स्ट, इट इज वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग, मच ड्यूरेबल. सेकेंड थिंग, लस्ट्रस, इसमें एक शाइनिंग चमक भी होती है. जो नाइलॉन का जो फैब्रिक होता है, जो रॉप्स होती है, जो नेट्स होती है, उस सब के अंदर जो होता है एक स्पेसिफिक शाइनिंग लस्ट्रस रहता है. नाउ द थर्ड, इट इज हाईली इलास्टिक. इसकी जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, यानी इसको बहुत ज़्यादा जो है खींचने पर भी ईजिली टूटता नहीं है. सो इस हाईली इलास्टिक होता है, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, एक्सट्रीमली फाइन. और ये जो वो फाइबर है जिसके बहुत ही बारीक फाइबर्स होते हैं वो बनाए जा सकते हैं. देन इट इज लाइट वेट, इजी टू वॉश, रिंकल फ्री. इसके अंदर जो है वो इसे नाइलॉन का जो भी फैब्रिक होता है, वी हैव नो नीड टू आयरन देम बिफोर यूजिंग. सो दीज आर रिंकल फ्री एंड डज नॉट एब्जॉर्ब वाटर. And if when we are washing them, they will get dry easily because they do not absorb water. So water will rinse out from the cloth if we hang that wet cloth on anything. So immediate jo water isme se bahar nikal ke aa jata hai. That's why they will get dry with faster speed. Then non biodegradable. Now it means that no insect, no moth etc. like silverfish. Moth, they cannot attack these fiber because these are synthetic, these are non-biodegradable. तो इसमें बैक्टीरिया है, डिकम्पोजर्स है, या फिर जैसे ये जो इंसेक्ट्स होते हैं जो नेचुरल फाइबर्स को नुकसान पहुँचा सकते हैं, जिनसे बचाने के लिए आपको नेफ्थलीन बॉल्स इस्तेमाल करना पड़ता है. सो देर इज नो नीड ऑफ सच थिंग्स बिकॉज दीज आर नॉट अटैक बाई मोथ एंड सिल्वरफिश एंड फंजाई एटसेट्रा. Now, due to all these such type of specific properties, nylon is used for different type of purposes in our day-to-day life. So first, the most common it is about nylon fiber is for climbing ropes, stringes of different type of instruments, like musical instruments,
जो होता है जिसमें स्ट्रिंग्स की जरूरत पड़ती है, तो उन मजबूत जो है वो स्ट्रिंग चाहिए होती है, तो दैट्स वे नायलॉन फाइबर्स आर यूज्ड देयर. एंड ब्रिस्टल्स, ब्रिस्टल्स आर व्हाट लाइक डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रशेज, नॉट ओनली टूथ ब्रश बट अदर टाइप के ब्रशेज में भी जो है वो ब्रिस्टल्स होते हैं. दीज आर मेड फ्रॉम नायलॉन बिकॉज दे आर ड्यूरेबल और वो बहुत लंबे समय तक जो है उस ब्रश को काम में ले सकते हैं. दैट्स वाई दीज आर एंड फॉर हाईली स्ट्रेंथ दीज आर यूज फॉर मेकिंग क्लाइंबिंग रॉप्स एज वेल. नाउ क्लॉथिंग, डिफरेंट टाइप ऑफ क्लॉथिंग जैसे कि नॉट ओनली टी शर्ट, ट्राउजर्स या स्विमिंग सूट वगैरह जो होते हैं ये सब, इसके अलावा जो होते हैं वो सारी है, नेक टाइज है, सॉक्स है, ऑल दीज आर मेड फ्रॉम दीज. नाउ वेन नायलॉन फाइबर आर ब्लेंडेड और मिक्सड विद वूल फाइबर, दे कैन बी यूज टू मेक सूट एंड सॉक्स एटसेट्रा ऑल्सो. देन फॉर मेकिंग पार्ट्स ऑफ अ मशीन, मशीनों के जो है वो अंदर के जो बहुत सारे पार्ट्स कुछ होते हैं उसमें कुछ पार्ट जैसे वॉशर्स वगैरह होते हैं, कोई कहीं जगह कोई नेट वगैरह कुछ होती है, रिंग्स होती है, सच टाइप ऑफ थिंग्स आर मेड बाई नाइलॉन बिकॉज इट इज़ हाईली स्ट्रॉन्ग और ड्यूरेबल भी होता है और हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ भी इसकी होती है. दैट्स वाई एंड ड्यू टू ऑल दिस नाइलॉन इज प्रिफर्ड वेरी वेल. Our next fiber is polyester, and polyester is made up of ester monomer units. Ester के जो molecules होते हैं उनके आपस में जुड़ने से जो long polymer बनता है that is called polyester. And different examples of polyester are like terephthalene, terephthalene, daphron, etc. As we have written here. Now the properties of polyester, I think you are also familiar with this polyester fiber. Now the properties of polyester are like it is lightweight, जिसे नाइलॉन का वेट जो होता कम होता है, इन द सेम मैनर पॉलिस्टर का वेट भी कम होता है. ऑलमोस्ट ऑल जो ना सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं दे आर लाइट इन वेट, सो इट इज ऑल्सो लाइट इन वेट, स्ट्रॉन्ग, इलास्टिक, इट एब्जॉर्ब लेस वाटर, सो इट विल ऑल्सो गेट ड्राई सून इजीली फास्टर एंड इट इज रिंकल फ्री एज वेल. नाउ देर आर डिफरेंट यूजेस ऑफ पॉलिस्टर फाइबर्स. एज नायलॉन भी जैसे आप देखते हैं देर बहुत सारे यूजेस होते हैं, इन द सेम मैनर पॉलिस्टर इज ऑल्सो यूजफुल इन डिफरेंट मैनर्स. फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज यूज फॉर मेकिंग क्लॉथ्स, ड्रेस मटेरियल जो होता है अलग अलग, जैसे शर्ट है, ट्राउजर्स है, साड़ी है, कई डिफरेंट टाइप के जो क्लॉथ्स होते हैं वो दे कैन बी प्रिपेयर्ड फ्रॉम द पॉलिस्टर फैब्रिक. एंड मोस्टली दिस पॉलिस्टर फैब्रिक इज यूज एज ब्लेंडेड फाइबर, इट इज मिक्स विद इधर कॉटन, वूल एक्सेट्रा एंड आफ्टर दैट इट इज यूज बिकॉज इट इज सिंथेटिक एंड कैन नॉट बी यूज इन द प्योर सिंथेटिक फॉर्म बिकॉज देर आर सम डिसएडवांटेजेस ऑल्सो ऑफ सिंथेटिक फाइबर्स. तो उनको अवॉइड करने के लिए और इसके यूजेस को जो है वो और ज़्यादा ढंग से काम में लेने के लिए जो है वो पॉलिस्टर फाइबर जो होता है इसे कॉटन या जो है वूल के साथ मिक्स करके काम में लिया जा सकते हैं. नाउ इट इज़ यूज फॉर मेकिंग सेल्स फॉर द सेल वॉल, क्योंकि बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, ड्यूरेबल होता है, सो इट कैन बी यूज फॉर सेल्स फॉर सेल वॉल्स. नाउ वाटर होजेस फॉर फायर फाइटिंग वर्क्स, जो आग बुझाने के लिए जो वाटर होजेस होते हैं उसमें भी जो है वो पॉलिस्टर का इस्तेमाल किया जाता है. कन्वेयर बेल्ट्स बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है. नाउ ब्लेंडेड फाइबर, जैसे अभी मैंने आपको बताया था, अगर सो टेरी इसको अगर कॉटन फाइबर के साथ मिक्स किया जाएगा देन इट इज कॉल्ड टेरी कॉटन एंड इट इज यूज फॉर मेकिंग ट्राउजर, ड्रेसेस, शर्ट्स एक्सेट्रा. इफ इट इज मिक्स विद वूल देन इट इज कॉल्ड टेरी वूल. एंड ये जो टेरी वूल होता है इसमें आपको जो वूल फाइबर की प्रॉपर्टीज मिलेगी और इसके पॉलिस्टर की जो ड्यूरेबिलिटी है दैट ऑल्सो यू विल गेट फ्रॉम हियर. Now, another important and different type of property of polyester fiber is to make polythene terephthalate, and it is most popular by the name of PET, PET, and it is used for making different type of like film, utensil, wire, etc. Most of the bottles which are used for juices, oil, etc. These are made of this material. That is made by polyester. So in this manner, polyester is very much useful for all of us. Our next fiber is acrylic fiber. Acrylic. It is a
made from polymer, and the name of the polymer is polyacrylonitrile. Polyacrylonitrile जो polymer है, it is made or obtained by the polymerization of acrylonitrile molecules. Acrylonitrile is the monomer unit of this polyacrylonitrile polymer. तो इस ये जो acrylonitrile molecules है, these are obtained or these are manufactured from a substance that is petroleum. तो पेट्रोलियम से जो है वो एक्राइलोनाइट्राइल मॉलिक्यूल्स एंड मोनोमर यूनिट्स को बनाया जाएगा, एंड फ्रॉम दीज मोनोमर यूनिट्स पॉली एक्राइलोनाइट्राइल मॉलिक्यूल्स विल बी प्रिपेयर्ड, एंड दिस फाइबर इज कॉल्ड एक्राइलिक फाइबर. ये जो एक्राइलिक फाइबर है, इट इज वेरी सॉफ्ट टू टच एंड वॉर्म एज वेल. जैसे वूल को जो है टच करने पर आपको सॉफ्ट और वॉर्म जैसे फीलिंग आती है, इन द सेम मैनर एक्राइलोनाइट्राइल ऑल्सो सिंबल इन द प्रॉपर्टीज to properties with the wool fibers. So it is a lightweight, soft and warm, and it can be dyed with different colors. So from the acrylic fibers, different type of cloth materials which we use in winter season are made, like sweaters, shawls, blankets, jackets, cushions, etc. All these can be prepared. Here is the last topic of this video, and that is advantages and disadvantages of synthetic fibers. And you know that there are so many advantages of synthetic fibers because synthetic fibers are useful to us in many ways for us in day-to-day life. So the first property of synthetic fibers, it is high tensile strength. That means synthetic fibers are more elastic than cotton and silk, etc., such natural fibers. So here, to understand that synthetic fibers are having more tensile strength, they are highly tensile, we can understand the help of this activity. As you are seeing here in this picture, first we will take a stand, and with that stand we will tie a thread, and with that thread we will tie a pen. In that pen we can put some markers to observe the tensile strength of that particular fiber or thread which we are using. Now we will start this activity first with the cotton fiber. After that we can take like silk, wool, nylon, etc., different type of fiber one after another. And in each step or in each time we will observe the tensile strength of that particular thread or fiber with the help of the number of marbles which we are going to put in that pen. This फाइबर के साथ हमें ज़्यादा मार्बल्स जो है वो रख पाते हैं, दैट फाइबर इज हैविंग मोर टेंसाइल स्ट्रेंथ, वो ज़्यादा इलास्टिक है. और जो फाइबर जो होता है वो सबसे पहले टूटता है, कम मार्बल्स में ही टूट जाता है, तो उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी. सो विद द हेल्प ऑफ दिस एक्टिविटी वी कैन अंडरस्टैंड अबाउट टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ फाइबर्स. नाउ द सेकेंड प्रॉपर्टी ऑफ सिंथेटिक फाइबर और एडवांटेजेस इज लो वाटर एब्जॉर्प्शन. दैट मीन्स जो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं, इनकी वाटर एब्जॉर्प्शन की जो कैपेसिटी होती है वो बहुत ही कम होती है. वाटर एब्जॉर्प्शन की कैपेसिटी कम होने का मतलब ये होता है कि ये जो क्लॉथ है वो वाटर को बहुत ही कम एब्जॉर्ब करते हैं. जैसे अगेन इन दिस एक्टिविटी वी विल understand about the water absorption capacity of the different type of fabrics. Here you will take two mugs, और उन दोनों मग में जो है आपने इक्वल क्वान्टिटी में जो है वो वाटर को क्या किया है, फिल किया है. नाउ यू विल टेक टू इक्वल साइज ऑफ क्लॉथ. एक को जो है, एक तो सिंथेटिक फाइबर जैसे पॉलिस्टर या नाइलॉन का जो है वो कपड़ा आपने लिया, दूसरा जो है वो आपने कॉटन का कपड़ा लिया, दोनों सेम साइज सेम थिकनेस के लिए हैं. नाउ अब आप दोनों में अलग अलग जो है वो उसको उस मग के अंदर, जैसे एक मग में आपने नाइलॉन का क्लॉथ को जो है वो डिप किया है, इन द सेकेंड मग यू विल डिप द कॉटन क्लॉथ. एंड जब आप उसको बाहर निकालते हैं, तब आप वाटर का लेवल जो है वो ऑब्जर्व करेंगे. यू विल ऑब्जर्व दैट जो जिसमें आपने कॉटन क्लॉथ को डिप किया था, इन दैट वाटर लेवल इज वेरी लो. क्यों? क्योंकि उसमें कॉटन का क्लॉथ में बहुत सारा वाटर जो होता है क्या एब्जॉर्ब कर लिया. और जो सेकेंड दूसरा जो मग था जिसमें नाइलॉन क्लॉथ को डिप किया गया था, उसका वाटर लेवल क्या है, हाई है, बिकॉज नाइलॉन डिड नॉट एब्जॉर्ब द वाटर फ्रॉम दैट मग. इस एक्टिविटी से आप समझ सकते हैं कि आपने जो है वो
जो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं दे आर हैविंग लो वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी। सेकेंड थिंग, अब आप उन्हें दोनों ही क्लोथ्स को जो है वो जब आप ड्राई करने के लिए जो है वो तार पे हैंग करते हैं एज यू आर सीइंग हियर इन दिस पिक्चर, तो आप देखते हैं कि नायलॉन में से जो वाटर होता है जल्दी से रिंग्स होकर के बाहर निकल जाता है, जबकि कॉटन में वो वाटर जो होता है वो ज़्यादा देर तक जो है वो बना रहता है, पड़ा रहता है उस कॉटन फैब्रिक के अंदर, और इट विल टेक मोर टाइम, कॉटन फैब्रिक को ड्राई होने के लिए ज़्यादा टाइम चाहिए होता है, लेकिन नायलॉन क्लॉथ जो होता है जल्दी से ड्राई हो जाता है। नाउ द थर्ड प्रॉपर्टी इज ऑफ वुड इलास्टिसिटी। वुड इलास्टिसिटी का जो है वो मतलब ये है कि जो भी सिंथेटिक क्लॉथ्स जो होते हैं उनका शेप, अगर आप उसको बार बार पहनते चले जाते हैं उनका शेप जो होता है वो ख़राब नहीं होता, दे विल नॉट सिंक, और या फिर जो है वो बहुत ज़्यादा लूज भी नहीं होते। इन दिस मैनर दे विल मेंटेन द शेप ऑफ रेगुलर, जो हम यूज लेने के बाद भी उनका शेप जो होता है वो इजीली जल्दी से जो है वो खराब नहीं होता, जबकि जो नेचुरल फाइबर है उनमें ऐसा हो सकता है। जो भी सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं दे डू नॉट क्रम्पल इजीली ड्यूरिंग वॉशिंग और बियरिंग एक्सेट्रा, जबकि जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं दे कैन बी क्रम्पल, क्योंकि जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं दे आर नॉट रिंकल फ्री लाइक दिस। नाउ एब्रेजन रेजिस्टेंट, एब्रेजन रेजिस्टेंट मीन मोस्टली जो भी सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं दे आर लॉन्ग लास्टिंग, दे आर ड्यूरेबल, उसे आप लॉन्ग टाइम तक जो है वो बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं, वो इजीली जो होते हैं वो खराब नहीं होते हैं, तो वो क्यों, बिकॉज दे आर मोर स्ट्रॉन्ग, तो उनमें इलास्टिसिटी टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होने के साथ साथ जो है वो स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होती है मजबूती से, तो विदाउट वियरिंग एंड टेयरिंग वी कैन यूज देम फॉर लॉन्ग टाइम पीरियड। नेक्स्ट इज दैट मॉथ रेजिस्टेंट, मॉथ रेजिस्टेंट मीन्स बिकॉज दीज आर नॉन बायोडिग्रेडेबल, जो भी सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, तो जो भी मॉथ वगैरह जो इंसेक्ट्स होते हैं जो नेचुरल क्लॉथ्स को डैमेज कर सकते हैं दे आर नॉट एबल टू डैमेज द सिंथेटिक फाइबर्स। नेक्स्ट इज लाइट इन वेट, मोस्टली ऑल सिंथेटिक फाइबर्स आर वेरी लाइट इन वेट। देन इनर्टनेस, इनर्टनेस टू डिफरेंट केमिकल्स, जैसे नेचुरल फाइबर्स के ऊपर जो होता है वो अलग अलग जो केमिकल्स होते हैं उनके इफेक्ट इजीली आ जाता है, बट सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं दे आर यूजली इनर्ट फॉर द रिएक्शन ऑफ डिफरेंट केमिकल्स। नाउ लेस एक्सपेंसिव, बिकॉज सिंथेटिक फाइबर्स आर प्रिपेयर्ड फ्रॉम डिफरेंट केमिकल्स, दैट्स वाई दीज आर नॉट एज कॉस्टली एज द नेचुरल फाइबर्स, इनको जो है वो हर कोई जो है वो अफोर्ड कर सकता है, जबकि जो प्योर नेचुरल फाइबर्स होते हैं दे आर वेरी मच कॉस्टली एंड एवरी पर्सन कैन नॉट अफोर्ड दैम ऑल्सो। तो बहुत सारे ऐसे सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं जैसे कि रेयन है, इट इज ऑल्सो कॉल्ड आर्टिफिशियल सिल्क, तो जो लोग जो है वो सिल्क पहनना चाहते हैं दे कैन परचेज द क्लॉथ्स मेड अप फ्रॉम रेयन। एंड एक्रेलिक फाइबर विच गिव अस वार्मथ एंड सॉफ्टनेस लाइक वूल, तो उसको जो है वो एक्रेलिक फाइबर को वूल के क्लॉथ्स की जगह हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दिस मैनर सिंथेटिक फाइबर्स आर मच यूजफुल टू अस। एंड नाउ सम डिसएडवांटेजेस आर ऑल्सो देयर, यू नो दैट एवरीवेयर जहाँ वो कुछ ना कुछ अच्छे होते हैं और कुछ ना कुछ जो है नुकसान भी हो सकते हैं, सो देयर आर ऑल्सो सम डिसएडवांटेजेस ऑफ सिंथेटिक फाइबर्स एज वेल। फर्स्ट इज दैट वे कैन मेल्ट एंड बर्न इजीली, हमें हमेशा कहा जाता है इफ वी आर वर्किंग, वी आर डूइंग वर्क इन किचन या आपके आसपास जो है जैसे फायर क्रैकिंग फायर क्रैकर्स को बंद कर रहे हैं या कुछ भी इस टाइप का काम करें वेयर फायर इज देयर, तो हमें जो है वो सिंथेटिक फाइबर्स को समय अवॉइड करना चाहिए, बिकॉज सिंथेटिक फाइबर्स कैन कैच द फायर इजीली और वो जल्दी से जो है वो आप करते ही वो क्या होगा दे विल बर्न इजीली एंड मेल्ट, वो मेल्ट होकर के श्रिंक हो जाते हैं और कंप्लीट जो है वो बीड्स की तरह जो है वो बन जाते हैं, सो दे कैन मेल्ट एंड बर्न इजीली। नेक्स्ट इज दीज आर नॉन बायोडिग्रेडेबल, जो ये जो है नॉन बायोडिग्रेडेबल इसी वजह से मॉथ रेजिस्टेंट है, बट डिसएडवांटेज क्या है इसका नॉन बायोडिग्रेडेबल होने का, बिकॉज दे कैन कॉज सॉइल पोल्यूशन एंड अगर जो है वो कहीं भी और भी किसी भी जगह पे जाए, मोस्टली सॉइल पोल्यूशन तो होता ही है बट अगर उसको बर्न किया जाए तो एयर पोल्यूशन भी उससे फैलता है। नाउ अनकम्फर्टेबल ड्यूरिंग समर्स, क्योंकि बिकॉज सिंथेटिक फाइबर्स कैन नॉट एब्जॉर्ब द स्वेट
और जब स्वेट को एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, दे कैन नॉट एक्सपोज द स्वेट टू द एटमोसफेयर। तो ये जो है वो ना तो एयर को जो है वो अलाउ करते हैं इसमें से पास होने के लिए, और ना ही जो है वो स्वेट को एक्सपोज कर पाते हैं। दैट्स व्हाई वी फील अनकंफर्टेबल इफ वी वियर द सिंथेटिक क्लोथ्स ड्यूरिंग समर। नाउ दे कैन कॉज स्किन प्रॉब्लम लाइक एक्जिमा, क्योंकि जो ये मोस्टली जो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं दे कैन डेवलप सम स्टैटिक सम टाइप ऑफ स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। कि जब भी जो है वो जैसे कोई ड्राई वेदर होता है, तो जब आप लोगों ने भी कभी महसूस किया होगा ड्राई वेदर है, कभी कभी विंटर सीजन में भी मोस्टली इट हैपन्स कि जो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं उसकी जो लेयर्स होती है एक दूसरे से अगर हम सेपरेट करने लगते हैं तो एक साउंड के साथ वो कुछ स्पार्कलिंग होती है। तो दिस सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं ये जो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोड्यूस करते हैं, दिस कैन कॉज सम स्किन प्रॉब्लम लाइक एक्जिमा। तो इससे रेसेस वगैरह की भी प्रॉब्लम हो सकती है, और दैट्स वाई सिंथेटिक फाइबर्स के कुछ डिसएडवांटेजेस होते हैं। और इन्हीं को दूर करने के लिए हम एक तरफ से हमें चाहिए होता है सिंथेटिक फाइबर्स के बहुत सारे जो एडवांटेजेस जो आपने भी पढ़े, हमें ये सब भी चाहिए। हम इन डिसएडवांटेजेस को अवॉइड भी करना चाहते हैं। सो व्हाट वी डू, हमें एक सॉल्यूशन क्या निकला, वी ट्राई टू मेक ब्लेंडेड फाइबर्स, मिक्स्ड फाइबर्स बनाने की कोशिश, जैसे टेरिकोट है, टेरी वूल है, इस टाइप के हम कुछ मिक्स्ड फाइबर्स जो होते हैं वो बनाते हैं, जिससे हमें दोनों की प्रॉपर्टीज होती है वो उनका मिक्स्ड फायदा जो है वो हमें मिल सकता है। ओके, थैंक यू। इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल रीड अबाउट डिफरेंट टाइप ऑफ प्लास्टिक्स विच आर गिवन इन दिस टॉपिक इन दिस चैप्टर। ओके, थैंक यू।